लघुचाप जनित वर्षा भिजिब दशहरा पर्व बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा संभावना रही यार प्रभाव में दशहरार अधिक वर्षा होबार अनुमान प्रबल वर्षा होगा नहीं दक्षिण ओडिशा जिलागुड़ी को वार्निंग जारी आज सकाळे केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में लघुचाप सृष्टि होती लघुचाप सह जड़ित घूर्णिबलय समुद्र पतन ठारू वायुमंडल में 7.6 किलोमीटर जाए व्यापी परवर्ती 24 घंटे लघुचाप आहरी घनीभूत होबार संभावना रही आगामी 48 घंटे लघुचाप उत्तर पश्चिम आगामी 3 दिन जाए उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो बोली आकलन करछि पाणीपाग विभाग। लघुचाप जनित वर्षा भिजिब दशहरा पर्व बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा संभावना रही यार प्रभाव में दशहरार अधिक वर्षा होबार अनुमान प्रबल वर्षा होगा नहीं दक्षिण ओडिशा जिलागुड़ी को वार्निंग जारी आज सकाळे केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल में लघुचाप सृष्टि होती लघुचाप सह जड़ित घूर्णिबलय समुद्र पतन ठारू वायुमंडल में 7.6 किलोमीटर जाए व्यापी परवर्ती 24 घंटे लघुचाप आहरी घनीभूत होबार संभावना रही आगामी 48 घंटे लघुचाप उत्तर पश्चिम आगामी 3 दिन जाए उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो बोली आकलन करछि पाणीपाग विभाग।